Hello students, myself Rakesh Mishra. This is very important video for class 12 and the organisms and population part 3rd video. In previous video lecture you have learned the concept of organisms, concept of population and also what are the important components of our biotic atmosphere, what are the important concept of our living components. There may be the organisms, population, community, biomes. That is very important to you and you need to learn about them. And types of biomes, major biomes of India and the globally distributed biomes are actually over. In previous video lecture, just before this video, it means in part 2 video, you have learned the global distribution of biomes throughout the world. And over there, the graphical representation and their data is important. I hope your video is, your concept regarding that video is clear. If you have any doubt regarding the global distribution of biomes, you make a list of that problems I will discuss with you in the live classes. So keep in mind, here I am going to talk about the abiotic factors of an organism, of an environment. Keep in mind, abiotic factors are about the biotic factors is actually over, and later I will describe whatever the population, because all about the biotic factor like the community, biomes, organisms and population is over. In this video session I will describe you the biotic factor, abiotic factors. Abiotic factors by means of the component distribution effects on animals. One by one I will describe about the abiotic factor. What are the abiotic factors upon environments? Listen, the abiotic factors are basically the climatic factors, temperature. Climatic factor, temperature, water, soil, air, light. These are the abiotic factor. And one by one I will describe about the role of abiotic factor to change the adaptation of living organisms, whatever the importance of these abiotic factors and how do organisms face with these abiotic factors when they will increase or decrease in a particular area, and they will get affected by the other kinds of biochemicals or chemical substances. So let us talk about the temperature first. First of all, the first abiotic factor is related to the temperature. Temperature, listen, the role of temperature in our life. As you all know, many metabolic activity without temperature cannot perform in your body. Like the optimum temperature range for the breakdown of glucose required in order to maintain your overall metabolism. So what are the role of temperature? It should be right in your own language. So first study regarding the temperature should be the metabolism. That is the role of temperature in our life, in the life of other organisms. That is, as you all know that the temperature is maintained in your body by means of the hypothalamus, and that required. If the temperature increase, there will be a problem. If temperature get down, there will be a problem. Then that problems how appeared and affect your body, it should be your matter. So think about the role of temperature in our life. As you all know, the cooked items is very easy to digest than the raw items. Why? Because of having the temperature interfere with the breakdown of those substances that are actually very harder before cooking. So role of temperature may be explained by taking the example of cooking items, that is the cooked food items. I hope your concept regarding the role of temperature is clear. Keep in mind. Now back to the second components, that is second part, distribution. Distribution of temperature. The temperature actually distributed throughout the globe, throughout the earth, and but the distribution of temperature are not equal throughout the globe. Let us talk about the earth atmosphere. Suppose that this one is the earth, these are the overall earth. Then the hypothetical line, you are well familiar with the hypothetical line at the mid of earth, that is known as the equator. This hypothetical line is known as equator. And the two poles are also common. This is the pole, maybe the north pole, and this is the pole, maybe the south pole. So two poles along with equator are the key distribution of, key concept of distribution of temperature. Listen carefully. How temperature get affected and how temperature get distributed? Listen. Actually, the temperature on
इक्वेटर रीजन आर एक्चुअली प्लस माइनस 50 डिग्री सेंटीग्रेड. द टेम्परेचर अराउंड द इक्वेटर एंड द कंट्री और कॉन्टिनेंट दैट इज नियर टू द इक्वेटर फील्ड टेम्परेचर एंड थ्रू आउट द ईयर आर प्लस माइनस 50 डिग्री सेंटीग्रेड. इट मीन्स प्लस माइनस 10, प्लस माइनस 5, बट इट इज नियर अबाउट द 50 डिग्री सेंटीग्रेड थ्रू आउट द इक्वेटर. द सी कोस्टल एरिया और डीप सी एट द रीजन ऑफ इक्वेटर में इंक्रीज द टेम्परेचर अप टू 100 डिग्री सेंटीग्रेड बिकॉज ऑफ हैविंग द हाइड्रोथर्मल एनर्जी. मे बी आस्क इन द एग्जामिनेशन इन द रीजन ऑफ इक्वेटर द सी विच काइंड ऑफ सी द डीप सी. डीप सी नियर टू इक्वेटर रीजन फील द टेम्परेचर रेंज अबाउट 100 डिग्री सेंटीग्रेड. वाई? बिकॉज ऑफ हैविंग हाइड्रोथर्मल एनर्जी. Hydrothermal energy, and due to this hydrothermal energy, because the water are distributed throughout the aquatic habitats by use of different layers, so hydrothermal energy are greater at the deep sea to compare than the upper surface. So due to the convection, the heat is totally absorbed in the water and that retain in the water body, and that is possible to increase the 100 degree centigrade at the region of equator. That is the reason why the equator feel a high temperature. क्यों? दूसरी वजह है कि equator region पे high temperature का, because at the level of equator the sun will be at the top, at the parallel with the equator. सनलाइट जो है इक्वेटर रीजन पे पड़ता है. सन जो एकदम सन का डिस्ट्रीब्यूशन है उस सनलाइट बिल्कुल इक्वेटर रीजन पे पड़ता है. ये एक रीजन है, ठीक है. इस वजह से यहाँ का टेम्परेचर रेंज प्लस माइनस 50 थ्रू आउट द ईयर रहता है. नाउ बैक टू द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टेम्परेचर व्हेन वी मूव फ्रॉम द इक्वेटर टू नॉर्थ और साउथ पोल. लिसन, व्हेन वी मूव फ्रॉम द इक्वेटर टू एनी पोल मे बी द साउथ और नॉर्थ द टेम्परेचर विल डिक्रीज. So when we move from equator to any pole, maybe south pole or north pole, the temperature get decreased. Listen carefully. Decrease up to minus 50 degree centigrade. It means sub zero of temperature, that is sub zero of 50 degree centigrade. It means minus 50 degree centigrade. It means less than 50 degree centigrade. It will increase up to less than 50 degree centigrade, and it may decrease up to minus 50 degree centigrade. It means sub zero temperature region. कभी कभी exam में आता है, name the region of Earth that is sub zero temperature. तो pole region आप लिख लीजिए copy में, ठीक है. So how do organisms face with the temperature range that are actually vary from the pole to equator or equator to pole? This will be discussed in the effects of temperature on animals. कैसे animals अपने आप को adopt कर पाते हैं, उस बेस पे एनिमल में डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होता है. As you all know, mango cannot be grow in temperate region. It means in the cold region, in the pole region. While the animal that picked from the pole region cannot survive in the Kerala, in the Rajasthan. एग्जाम में कई बार पूछा है, स्नो लियोपॉड नॉट फाउंड इन केरला. रीजन क्या है? स्नो लियोपॉड आर एडॉप्टेड इन द पार्टिकुलर क्लाइमेटिक कंडीशन. ये रीजन तो एडॉप्टेशन में ले लेंगे, लेकिन अभी एक दूसरा कॉन्सेप्ट है, यूरीथर्मल स्टेनोथर्मल, इसको आप केयर ऑफ करके इसमें लिखेंगे, ठीक है. तो अभी मैं इसको इरेज कर दूं ताकि आपको यूरीथर्मल और स्टेनोथर्मल के बेस पे अगर एग्जाम में पूछे मैंगो कैन नॉट ग्रो एट द पोल रीजन, तो बहुत सारे स्टूडेंट सोचते हैं कि हम बहुत बड़े मतलब वो हैं, चलो लिख दे रहे हैं मैंगो आर एडॉप्टेड इन द मेसोफिटिक रीजन, इन द एवरेज टेम्परेचर रीजन. तो ये सही है, एडॉप्टेशन तो कॉन्सेप्ट सही है, लेकिन यहाँ पे पूछने का पर्पज, अब सीधे सीधे मतलब ये समझ लो कि इकोसिस्टम सिलेबस से खत्म होने का मतलब सीधे ऑर्गेनिज्म से पॉपुलेशन से ही क्वेश्चन आएंगे, और ये आपको अपने दिमाग से लिखना है. इसको स्टेनोथर्मल और यूरीथर्मल के बेस पे ही इसको एक्सप्लेन करना है, ठीक है. अब ये दोनों को मैं इसको इरेज करके समझा रहा हूं. लिसन, टाइप्स ऑफ एनिमल्स ऑन द बेसिस ऑफ टेम्परेचर टॉलरेट एबिलिटी. इट मीन्स the property by which animals able to tolerate or not tolerate the temperature are basically governs the important property of living being.
On this basis, the animals are stenothermal or urethermal. Stenothermal or urethermal. Listen. Stenothermal and urethermal animals. Stenothermal animals that tolerate very narrow range of temperature, very short range of temperature. वो कुछ एक स्पेसिफिक एरिया में ही रहते हैं, जैसे 0 टू 10 डिग्री सेंटीग्रेड पे ही अडॉप्ट करने वाले, 1 टू 100 डिग्री सेंटीग्रेड, 1 टू 10 डिग्री सेंटीग्रेड पे अडॉप्ट करने वाले, 10 टू 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे अडॉप्ट करने वाले टेम्परेचर रेंज लिविंग ऑर्गेनिजम्स को बोलते हैं स्टेनोथर्मल. वाइड रेंज टेम्परेचर रेंज पे अडॉप्ट करने वाले लिविंग ऑर्गेनिजम्स को बोलते हैं यूरीथर्मल. ठीक है, अभी एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझा दे रहा हूँ. जैसे मैं यहाँ पे मीटर स्केल बना दे रहा हूँ, ठीक है, एक मीटर स्केल बना ताकि आपको चीजें समझ में आए, और ये टेम्परेचर मीटर स्केल है ताकि आपको चीजें समझ में आए. ठीक है, यहां पे लिख रहा हूं -5 -2 0 2 5 7 10, तो बाहर लीजिए 12 15. ये सब क्या डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर, सब डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर. ठीक है, अब कुछ ऑर्गेनिजम्स को यहाँ पे मैं पिक कर रहा हूं, जैसे ए बी सी डी करके मैं पिक कर रहा हूं ताकि आपका एग्जांपल क्लियर हो जाए. ठीक है, फॉर एग्जांपल सपोज दैट कुछ ऑर्गेनिज्म जो रह रहे हैं -5 to 0 डिग्री सेंटीग्रेड, उसको मैं ए मान लेता हूं. कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म जो -2 to 5 डिग्री सेंटीग्रेड पे बी में, कुछ ऐसे है जो 0 to 5 15 पे भी रह रहे हैं सी ए, कुछ ऐसे है जो 7 to 12 पे रह रहे हैं डी ए. ठीक है, कुछ ऐसे है जो -2 डिग्री सेंटीग्रेड to 2 डिग्री सेंटीग्रेड पे रह रहे हैं, तो इसको मैं डी मान ले रहा हूं, और ई इसको मैं ई मान ले रहा हूं. तो यहां पे मैं कुछ एग्जांपल लिखा हूं ए बी सी डी का, जो एक एग्जांपल हो सकते किसी ऑर्गेनिज्म से. यहां पे एक देखिए कुछ कॉन्सेप्ट आपको ऐसे मिल रहा है जिसमें बहुत बहुत नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर मिल रहा है, और कुछ ऐसे भी मिल रहे हैं जो बहुत बड़े वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर मिल रहा है. जैसे फॉर एग्जांपल अभी आप बात करें ए की, तो ए कितने से कितने टेम्परेचर रेंज पे रह रहा है, ए जो टेम्परेचर रेंज वो -5 to 0 तक रह रहा है. ठीक है, -5 to 0 तक रह रहा है. बी कितने टेम्परेचर रेंज में रह रहा है, बी -2 to 5 रह रहा है, बी -2 to 5 रह रहा है. इसका मतलब ए के कंपेयर में बी ज्यादा टेम्परेचर में भी रह सकता है, मतलब इसका टेम्परेचर रेंज का जो कैपेसिटी वो रेंज है वो वाइड है इसकी कंपेयर में, इसकी कंपेयर में ए की. लेकिन फिलहाल दोनों जो है अप्रोक्स लगभग सेम है, ये -2 डिग्री सेंटीग्रेड टू 5 डिग्री सेंटीग्रेड पर रह रहा है. अभी मैं बात करूं सी की, तो सी का टेम्परेचर रेंज देखिए कितना रह रहा है, 0 से लेकर 15 तक रह सकता है. ठीक है, डी की मैं बात करूं तो डी लिखा हुआ है वो 7 to 12 रह सकता है. ई की मैं बात करूं तो ई कितने टेम्परेचर रेंज को टॉलरेट कर रहा है, वो -2 to 2 डिग्री सेंटीग्रेड -2 to +2 डिग्री सेंटीग्रेड तक रह रहा है. तो यहां पे डी कितने तक रहा है, 7 या 17 लिखा था, 7 to 12 डिग्री सेंटीग्रेड तक. तो यहां पे कुछ हमको ऐसे ऑर्गेनिजम्स मिले जो बहुत वाइड रेंज टेम्परेचर में रह रहा है, मतलब 0 to 17 तक रह रहा है, 0 to 15 तक रह रहा है, और कुछ ऐसे जो बहुत नैरो टेम्परेचर रेंज में रह रहे हैं, मतलब उसके बाहर अगर वो उससे कम टेम्परेचर होगा, उससे ज्यादा टेम्परेचर होगा, तो वो नहीं रह पाएंगे, सर्वाइव ही नहीं कर पाएंगे. ठीक है, तो यहाँ पे हमको दो कैटेगरी मिली. कौन कौन सी कैटेगरी मिली, ए बी सी, सी को छोड़ दे, डी ई, ये नैरो रेंज टेम्परेचर में रह रहे हैं. देखो ये भी नैरो टेम्परेचर रेंज में रह रहा है, ये भी नैरो टेम्परेचर रेंज में रह रहा है, ये भी नैरो टेम्परेचर रेंज में रह रहा है. तो ये जो नैरो टेम्परेचर रेंज को टॉलरेट कर रहा है उसको बोलते हैं स्टेनोथर्मल, और जो वाइड टेम्परेचर रेंज में रह रहे हैं उसको बोलते हैं यूरीथर्मल. थर्मल वर्ड रिलेटेड टू द टेम्परेचर. सो ऑर्गेनिजम्स दैट एबल टू टॉलरेट द वेरी नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर, वेरी नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर कॉल्ड स्टेनोथर्मल, एंड ऑर्गेनिज्म दैट एबल टू टॉलरेट वेरी वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर कॉल्ड यूरीथर्मल एनिमल्स. ठीक है, स्टेनोथर्मल एनिमल्स के लिए एरिया भी बहुत नैरो होता है, मतलब उसी एरिया से वो बिलोंग करेंगे और उसी एरिया में रहेंगे. ठीक है, अगर उनको उठा के कहीं दूसरी जगह रखा जाए तो वो नहीं रह पाएंगे. फॉर एग्जाम्पल द स्नो लीपॉड,
स्नो लियोपॉड का जो टेम्परेचर रेंज है वो -52 0 डिग्री सेंटीग्रेड मैक्सिमम 5 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, वो अपने ही एरिया में, पार्टिकुलर अपने ही एरिया में पोलर बियर, ठीक है। मैंगो ट्री, आपका जो मैंगो ट्री है वो टेम्परेचर रीजन में 0 -5 डिग्री सेंटीग्रेड टू 20-25 या 40 तक रह सकता है, उसके ऊपर सूखने लगे उसमें फ्लावरिंग फिनोमिना नहीं हो पाएगा, ठीक है, सूख जाएगा। तो ऐसे प्लांट्स या ऐसे एनिमल्स जो काफी नैरो टेम्परेचर रेंज में रह रहे हैं उसको बोलते हैं स्टेनोथर्मल, और ऐसे सभी एनिमल्स और प्लांट्स जो काफी वाइड रेंज टेम्परेचर को टॉलरेट कर सकते हैं, मतलब टेम्परेचर 0 भी रहे 50 भी रहे कोई मतलब नहीं। फॉर एग्जाम्पल लोकली अवेलेबल कैट डॉग, अमेरिका से कुत्ता खरीद के लाओ 10 दिन में तुम्हारे यहाँ अडॉप्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये लोकली अवेलेबल कैट डॉग ये सब क्या है, ये सब है यूरीथर्मल एनिमल्स। स्टेनोथर्मल में कुछ फिशेज भी आते हैं जैसे टूना फिशेज, ठीक है। अभी मैं एग्जाम्पल इसको लिख दे रहा हूं, अब इसको आप डिफाइन कैसे करेंगे इसको आप नोट कर लीजिएगा, वीडियो को बैक करके जो मैंने इरेज किया इसको आप नोट कर लीजिएगा, क्लास नहीं है वीडियो इसको इरेज कर दिया तो चलो अब नहीं लिख पाएंगे, मैं नहीं लिख पाया, आप इसको भेजिए वीडियो को बैक करके आप नोट कर लीजिएगा। स्टेनोथर्मल एनिमल्स में भी डिफाइंड है द प्लांट्स और एनिमल्स दैट टॉलरेट नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर, नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर कॉल्ड स्टेनोथर्मल, यूरीथर्मल द प्लांट्स और एनिमल्स that able to tolerate a wide range of temperature called eurythermal। स्टेनोथर्मल का एग्जाम्पल आप ले लीजिए स्नो लियोपॉड, पोलर बियर भी लिख दिया तो आप पोलर बियर लिख लीजिएगा, मैंगो, सालमन एंड टूना फिशेस। तो ये अगर एग्जाम में आ जाए सालमन एंड टूना फिश नॉट कॉट अ पर्टिकुलर एरिया, किसी का नाम दे दे नॉट लगा दे तो आप लिखेंगे बिकॉज दे आर स्टेनोथर्मल एनिमल्स एंड दे कैन नॉट स्किप आउट देयर स्पेशल एरिया, इनका रेंज जो है फिक्स होता है। ये है स्टेनोथर्मल और ये है यूरीथर्मल का, तो इनका टेम्परेचर रेंज जो है छोटा होता है, इतने में ही रहेंगे क्योंकि इनका टेम्परेचर रेंज एक फिक्स होता है, इनका टेम्परेचर रेंज ज्यादा होता है यानी ग्लोबली डिस्ट्रीब्यूटेड होंगे। अर्थ की अगर बात करें पूरा अर्थ है तो एक पार्टिकुलर एरिया में स्टेनोथर्मल है और लगभग एक बहुत बड़े एरिया में यूरीथर्मल एनिमल डिस्ट्रीब्यूटेड हो सकता है कि कुछ ऐसे यूरीथर्मल हो जो स्टेनोथर्मल वाले भी एरिया में रह रहे हैं। तो आप अब आसानी से दोनों का एग्जांपल लिख लेंगे, ठीक है। यूरीथर्मल एनिमल का लोकली अवेलेबल डॉग कैट रैट एक्सेट्रा, लोकली अवेलेबल वो डिस्ट्रीब्यूटेड होते थ्रू आउट द वर्ल्ड में, ठीक है। अब आपको एक वर्क दे रहा हूं उसको आप कॉपी में लिख लीजिए, एडवांटेज ऑफ यूरीथर्मल एनिमल, एडवांटेजेस ऑफ इनका क्या लिखना है एडवांटेज और इनका क्या लिखना है डिसएडवांटेज, ठीक है भाई। लोकली अवेलेबल है तो इससे बहुत सारी प्रॉब्लम होगी, इनका पॉपुलेशन स्प्रीड नहीं हो पाएगा, ये सब प्रॉब्लम है, ठीक है। एडवांटेज ऑफ यूरीथर्मल, एडवांटेज ऑफ स्टेनोथर्मल, इसको आप लिख डालिए कॉपी में, डिसएडवांटेज ऑफ स्टेनोथर्मल इसको लिखना, डिसएडवांटेज लिखना, ठीक है, बिकॉज दे कैन नॉट एबल टू स्प्रीड देयर पॉपुलेशन थ्रू आउट द वर्ल्ड, देयर पॉपुलेशन गेट रिड्यूस एट अ पर्टिकुलर एरिया, इनका स्टेनोथर्मल का। पोलर बियर हमारे यहाँ कहाँ है, आपका जीवन खत्म हो जाएगा, जीवन भर पोलर बियर नहीं देख पाएंगे। तो ये प्रॉब्लम है हमारे स्टेनोथर्मल एनिमल्स का। यूरीथर्मल का क्या है एडवांटेज है क्योंकि वर्ल्ड वाइड है, क्रॉप्स है तो वर्ल्ड वाइड है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको 11th में बताया गया था प्रोसेस वर्नलाइजेशन, गेहूं जो रसिया में बोया था अब यहाँ पे पॉसिबल है क्योंकि उसका ट्रीटमेंट किया था, ट्रीटमेंट ना करे सूख जाएगा, रीजन क्या है स्टेनोथर्मल है। तो ये स्टेनोथर्मल का कॉन्सेप्ट हम किसी भी तरह से एनी वे इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं अपने लैंग्वेज में। आई होप आपका कॉन्सेप्ट ही क्लियर हो गया होगा, ठीक है। कुछ क्वेश्चन है मैं इसको बोल दे रहा हूँ, नोट कर लीजिए आप कॉपी में जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से पूछे गए, डिफरेंट बिटवीन यूरीथर्मल एंड स्टेनोथर्मल एनिमल्स, आई होप ये हो जाएगा।
नेक्स्ट है वाई यूरीथर्मल एनिमल्स डिस्ट्रीब्यूटेड इन वर्ल्ड वाइड रेंज, तो लिखेंगे बिकॉज दे आर एबल टू टॉलरेट द वेरी वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर. लिखा है वाई मैमल्स आर सुपीरियर ऑन अर्थ, ये क्वेश्चन पूछा है बिकॉज मैमल्स आर मोस्टली यूरीथर्मल. मैमल्स मोस्टली क्या होते हैं, यूरीथर्मल. अब ये बात अलग है कि आप जो है स्नो लियोपॉड या पोलर बियर का एग्जाम्पल नहीं, वो एक्सेप्शन है, उनका एडॉप्टेशन उनको एक्सेप्ट करता है, उनका एडॉप्टेशन उनको एक्सेप्शन वाले सीरीज में रख रहा है. बट अगर एक्सेप्शन को छोड़ दें तो ये इंपॉर्टेंट है कि कौन सी चीजें हमारे एग्जाम में पूछी जाएगी. एक और एग्जाम्पल है, क्वेश्चन पूछता है वाई द मैंगो ट्री कैन नॉट ग्रो इन केरला. आई होप लिख लेंगे बिकॉज ऑफ स्टैंड. देखो जो जैसे पूछे तुरंत इस लेसन से पकड़ में आ जाए, वो तो पता चल जाएगा कौन से लेसन से, क्योंकि इकोसिस्टम का लेसन खत्म हो गया. बायोडाइवर्सिटी वाला है तो वो आप समझ जाएंगे उससे रिलेटेड क्या क्वेश्चन पूछेगा. ठीक है, वाई टूना एंड सालमन फिशेज आर रेयरली कॉट इन इंडियन पैसिफिक ओशियन, तो लिखेंगे बिकॉज दे आर स्टेनोथर्मल. बस सारी समस्याओं का एक ही इलाज है, वो है स्टेनोथर्मल यूरीथर्मल से रिलेटेड. क्लियर है, आई होप आपको ये वीडियो के थ्रू नोट्स बन गया होगा. वीडियो में शुरुआत में हमने बता दें कि हमको इस वीडियो लेक्चर में कंपोनेंट्स के डिफरेंट एबायोटिक कंपोनेंट्स सारे बताने, लेकिन वीडियो तक 20 मिनट से ऊपर हो गया है. एमबी और बाकी चीजें की वजह से ये जो है थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी, थोड़ा सा नेटवर्क ट्रैफिक की वजह से. एक सेकेंड पार्ट मैं इसको इशू कर दूंगा, सेकेंड पार्ट के थ्रू इसको एक्सप्लेन कर दूंगा. थैंक यू.